हेलो एवरीवन, स्टडी विद अस में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज का जो ट्रिक है वो है कि जो रुपया मुद्रा है वो किस देश में प्रयोग होती है। तो इस ट्रिक से हम याद रखेंगे हर उस देशों के नाम जहाँ जहाँ पर जो है रुपए वाली मुद्रा इस्तेमाल होती है। तो ट्रिक क्या है? ट्रिक है मामा जी ने भाई से पाकिस्तान मांगा। ये ट्रिक है। तो कैसे आपको याद रखना है, हर एक वर्ड जो है अलग अलग देशों को यहाँ इंडिकेट कर रहा है। जैसे कि माँ से बनता है मालदीप। मालदीप में जो है रुपया इस्तेमाल किया जाता है, रुपये वाली मुद्रा है। मॉरिशस में भी ऐसा ही है, श्रीलंका में भी ऐसा है, नेपाल में भी ऐसा है, भारत में तो इस्तेमाल होता ही है, इंडोनेशिया में भी जो मुद्रा है वो रुपया ही है, और सेशल्स में भी मुद्रा रुपया है, और पाकिस्तान में भी जो है रुपये का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखें, मामा श्री ने भाई से पाकिस्तान मांगा। तो ये ट्रिक है सिंपल, जिससे कि आप बहुत ही इजीली याद रख सकते हैं कि किन किन देशों में जो है मुद्रा रुपए वाली इस्तेमाल की जाती है। सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब ये क्वेश्चन दे रखा है कि गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख नगर कौन से हैं। ठीक है ना। तो ऐसे अगर क्वेश्चन अगर आ जाता है आपको, तो आपको ये ट्रिक जो है याद होनी चाहिए। ट्रिक है काना बाप हवाई वेग से भागा। अब हर एक शब्द इसमें अलग अलग जो है जगहों को इंडिकेट कर रहा है। जैसे कि काना का मतलब कानपुर। कानपुर एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ से गंगा नदी बहती है। बक्सर बिहार का क्षेत्र है जहाँ से गंगा नदी बहती है। पास से पटना, हरिद्वार, वाराणसी, इलाहाबाद, बेगूसराय, ठीक है, साहिबगंज और भागलपुर। ये ऐसे एरिए हैं जहाँ पर गंगा नदी जो है, जो गंगा नदी बहती है, गंगा नदी के किनारे हैं, सॉरी बहती है मैं बोल रहा हूँ, गंगा नदी के किनारे जो हैं। ठीक है ना, ये शहर जो है, ये नगर जो है वो गंगा नदी के किनारे हैं। तो ट्रिक आपको याद रखें, काना बाप हवाई वेग से भागा। चलिए नेक्स्ट ट्रिक है पर्वत, प्रमुख पर्वत और उनके प्रकार। ठीक है, उनके प्रकार हमें बताने हैं। तो मैं बता दूं, ये सारे के सारे जो पर्वत के नाम अभी मैं बताने वाला हूं, ये सारे वलित पर्वत हैं। ठीक है ना, वलित पर्वत हैं। तो वलित पर्वत कौन कौन से हैं? तो पहला है यूराल। ठीक है ना, यूराल। आ से हो जाता है अल्पस, फिर है रॉकी, फिर है एंडीज। तो ये तीन, और नेक्स्ट है हिमालय। हिमालय भी जो है ये भी एक वलीय पर्वत है। ठीक है ना, वलित पर्वत है जो कि भारत में है। तो ये 5 पर्वतों के नाम आपको याद रखने हैं। पहला है यूराल जो कि रूस में है, दूसरा है अल्पस, तीसरा है रॉकी, और चौथा है एंडीज, और पांचवा है हिमालय। ये वलित पर्वत हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है कई बार कि वलित पर्वत इनमें से कौन सा नहीं है। तो आपको अगर ये पांचों नाम याद होंगे तो आप आसानी से जो है अपना आंसर टिक कर सकते हैं। तो ये तो हमारा आज का वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।